अस्सलाम वालेकुम गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। तो आज सुबह जैसे ही मैं अपने मिनी ज़ू के अंदर आता हूं तो मैं देखता हूं हमारे बेरी के दरख्त पे बहुत सारी चिड़िया घोंसला बना रही होती हैं। क्या होगा अगर हम इनको खुद से घोंसला बना के दे दें, क्या उसमें ये अंडे देंगे या नहीं, ये जानने के लिए मैं चला जाता हूँ मार्केट। वहाँ से बहुत ज़्यादा पराली लेकर आ जाता हूँ और कुछ पराली मुर्गियों के पिंजरे में भी रख देता हूँ ताकि वो भी अंडे दे सके। वहीं से थोड़ी सी पराली उठा के मैं बाहर आ जाता हूँ ताकि मटकी के अंदर रख सकूँ। और मटकियाँ जो है मैंने पहले से ही निकाल ली थी, ये रही वो मटकियाँ। फिर मैं मटकियों वगैरह की सफाई कर लेता हूँ, इसके अंदर जितना भी कचरा वगैरह होता है वो सब निकाल देता हूँ। उसके बाद जो है पराली को थोड़ा थोड़ा तोड़ के एक एक मटकी के अंदर डालता जाता हूँ। मटकी अंदर से कुछ इस तरह की लग रही है, बीच से जाने का रास्ता है इनका। इसी तरह सारी मटकियाँ वगैरह तैयार कर लेता हूँ और जितनी पराली बच जाती है वो उठा के कबूतर के पिंजरे में रख देता हूँ ताकि वो भी अंडे दे सके। एक जो है वो मैं लगा के देखता हूँ कुछ इस तरीके से दिख रही होती है। इसका फाइनल लुक जो है वो अगली वीडियो में दिखाएंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।